इस मुल्क में बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनकी अच्छा मैं पीठ पीछे तारीफ करना चाहता था मानी जाती है अगर बोलना जरूरी है इसलिए इस मुल्क में बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनकी मैं दिल की गहराइयों से इज्जत करता हूँ उसकी वजह यह है कि ये मुल्क में जो सबसे बड़ा जहर सबसे बड़ा फितना है आरएसएस का मनुवाद का उसको ईमानदारी से दिल से और अपनी जान अकेली के लेते बगैर किसी डर के मुखालफत करते हैं इसलिए मैं इनको सलाम पेश करता हूँ मौलाना फजल रहीम मुजदी साहब शायद आ रहे हैं यहाँ पे।

के असेंबली में जाते ही नहीं अगर मुसलमान बनाई देश अपनी एक सीट देकर अपनी एक पर, सीट परमानेंटली वफ करके और मैं वक्त की टॉपिक कर रहा हूं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर के अपनी एक सीट वफ करके हमने इस संविधान को किस तरह बनाने में बहुत बड़ी अहम भूमिका अदा की बावजूद इसके कि उस वक्त मुसलमान सबसे बड़ी साजिश का जो पिछले कई सौ सालों में हुई इस मुल्क की तकसीम की सबसे बड़ी साजिश जो कि मुसलमानों के और भारत के खिलाफ थी उसका शिकार थे उसके बावजूद भी हमने बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर को कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में भेजा उस वक्त के हमारे इतने दानिशमंद लोग थे आज नहीं है ये बहुत दुख इससे पहले कि मैं अपना बयान आपके सामने रखूं। हां, उससे पहले मैं ये भूल गया कि इन लोगों ने भी बहुत मेहनत करके महफिल सजाई है आज और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि इसका कोई ना कोई हम किसी एक मजबूत रास्ते को निर्धारित करने में कामयाब है आज इस महफिल से इस, इस मजलिस से ऐसी मैं दुआ भी करता हूँ था। तो जलील शेख साहब एडवोकेट रसूल चटानी साहब जमीर मोमिन साहब भाई सैयद साहब नजीर भाई हाफिज और जी के मिस्त्री मैं आप लोगों से ये पूछना चाहता हूँ उसी हिसाब से मैं अपनी तकरीर पेश करूँगा आप लोगों के सामने आप लोग, लोग मुझसे पहले भी और उससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिए और दूसरे जरिए से इस वक्त एक्ट की जो अभी अमेंडमेंट बिल आ रहा है या लाने की कोशिश की जा रही है नापाक कोशिश की जा रही है उसके बारे में बहुत तफसील से सुन चुके हैं सब लोगों से क्या आप ये चाहते हो कि मैं उस उन तफसीलों को दोबारा आपके सामने दोहराऊं या आप मैं अपनी तकरीर उस लाइन पे करूं या आप ये चाहते हो कि इस सब से निजात पाने का क्या रास्ता है उसके लिए मैं अपनी तकरीर करूं मैं आपसे पहले इस बारे में सलाह चाहता हूं शुक्रिया यही जहान तो चाहिए ये सब किताबी बातें हैं ये तो कोई भी बता देगा और मैं नहीं आपके यहाँ एक से बढ़कर एक वकील यहाँ पर है आप पकड़ेंगे उनको बुलाएंगे वो आपको तफसील से समझा आप खुद पढ़ोगे सब माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग तो बुनियादी बात ये नहीं है हाँ इस टेक्निकलिटीज को मैं थोड़ी सी अर्ज करना चाहूंगा इससे पहले कि मैं मेन लोग वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि आप लोगों के सामने एक समुद्र है चारों तरफ बोलने वाला वो इस, आएं आएं, इस कदर दीदा दिलेरी से झूठ बोलते हैं टाइम टाइम इस कदर दीदा दिलेरी से झूठ बोलते हैं कि आपने सफेद रंग की टोपी पहन रखी है तो आपको ही ये यकीन दिलाते हैं कि सफेद नहीं काले रंग की टोपी इस कदर के मक्का झूठे बेशर्म और बेईमान लोगों का समुद्र पेड़ लोगों का समुद्र आपके चारों तरफ है जो दिन रात ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे भाई दोस्त ने ये काले रंग की टोपी पहन रखी है और आप सबसे हाँ करवाने के लिए तैयार हैं और हमारे बहुत सारे लोग कंफ्यूज होकर उसको उस जाल में फंस जाते हैं ये एक बहुत बड़ी हमारे अंदर जो एक प्रॉब्लम है वो ये है उसके लिए मैं बार बार बहुत सारी वीडियोस में भी बोलता रहता हूँ तो उसमें टॉकिंग पॉइंट हमेशा मेरी हर वीडियो में कोई ना कोई किसी ना किसी साजिश को बेनकाब करने का एक जवाब जरूर होता है अगर आप लोग उसे ध्यान से सुनिए मैं कोशिश करता हूँ अपनी तरफ से और उसी को मैं बात कह रहा हूँ मैं बचपन से आर के लोगों के ये जो है ये इनका स्टूडेंट विद्यार्थी के दिल्ली यूनिवर्सिटी से हम लोगों ने अपने टाइम में इन्हें बाहर निकाला था परमानेंट तो मैं आरएसएस का वर्किंग बहुत अच्छे तरीके से समझता हूं इसीलिए मैं कहता हूं कि इनसे कभी भी बात करनी ही नहीं चाहिए वो फिक्स्ड है अपने पॉइंट ऑफ व्यू उससे नहीं सकते तो जो भी लोग उनसे बात करने जाएंगे तौर पर बंद कमरे में वो या तो उनसे कुछ तलबगार है उनसे या फिर धोखा खाने का उन्हें शौक तीसरा कोई मजा हो ही नहीं सकती बात नहीं करनी चाहिए कोई बात बात किस अगर बात करने का इतना ही ज्यादा शौक है तो पब्लिक डोमेन ये देखिए हमारी बेटियां खड़ी हैं छोटी वीडियो बना रही है ना ऐसे गुफ्तू कर रहे मैं भी तैयार हूं लेकिन ऐसे पब्लिक प्लेस में वीडियो बना के गुफ्तु करने इसके लिए वो तैयार नहीं होंगे मेरे जैसे लोग इसीलिए बात करना बेवकूफ है फिजूल है मैं यहां उन्हें कन्विंस कर लूंगा या वो मुझे कन्विंस कर लेंगे वो मैं उन्हें कन्विंस करूंगा बाहर जाके तो फिर वही काम करेंगे तो इसीलिए वीडियो और सामने भी सबके बात करने का कोई फायदा है ही नहीं तो उन उन उन, उन वजूहत से मैं कुछ बातें आपको टेक्निकल बता के उसके बाद एक ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि वक्त जो है इस्लाम का गिफ्ट है पूरी दुनिया टाटा जो कंपनी है से चलती है वो भी टाटा सन ट्रस्ट नाम का एक ट्रस्ट है वो इन कंपनियों का सबका माना तो वफ़ का जो कॉन्सेप्ट है ये परमानेंट डेडिकेशन का या, यानी कि ये जो कि मेरी मिल्कियत है अगर मैं इसको अपने पास से परमानेंटली किसी मकसद के लिए दे दू किसी भी मकसद के लिए वो ये भी हो सकता है मैं क्रिकेट अकेडमी बना, जरूरी नहीं है वक्त होना जरूरी नहीं है वक्त कोई गलत काम करने के लिए भी जो कि गैर कानूनी हो मुल्क के कानून के हिसाब से मैं अपनी जायदाद अपने से तर के तार्लुक कर दू वो वक्फ है सिर्फ वक्फ ही होता, अपने वक्त की बात सुनी होती औलाद भी क्या होता है मैंने और वक्त अपने आप के लिए भी हो सकता जैसे मैं अपनी प्रॉपर्टी इसलिए वक्फ कर दूं कि मेरी रख रखाव के मेरी गाड़ी घोड़ा रहने सहने का इंतजाम मेरी हयात तक ये प्रॉपर्टीज करेंगी ये भी वक्फ है मेरे ही काम आएंगे लेकिन अब जो ये मैंने दे दी अब मैं ये नहीं कर सकता

निश्चित उत्पादर त्यांना बरोबर घेतल्याशिवाय तुम्हाला या देशावर राज्य करता येणार नाही आणि इतकं सोपं आहे की फक्त तुम्हाला त्यांची भाषा बोलून त्यांच्या बरोबर सकाळ संध्याकाळ भेटलं पाहिजे तुमचा आमचा सूर्यप्रकाश एक आहे पाणी एक आहे हवा एक आहे तुमच्या आमचे भत आहे वर्ण व्यवस्थेचा चौकटी बाहेरचे सगळे लोक आम्ही जमा केले पाहिजे आणि व्यवस्था काय हिंदू धर्म काय आज एकोणीसशे सालापर्यंत जेव्हा काँग्रेसची तापमान झाली त्याच्यानंतर काही वर्ष या देशात हिंदू धर्म नव्हता फक्त ब्राह्मण धर्म ब्राह्मणांनी ओळखलं वोड़े की आता काँग्रेसची तापमान आलेली हे कधी ना कधी देश दे स्वतंत्र होईल आणि स्वतंत्र झाला त्या व्यवस्थेमध्ये ज्यांना आम्ही पायद्यू ठरवलं ते आमच्यावर कशी येतील आणि म्हणून टिळकांचे याचपणे टिळक सावरकर गोरकर कोण असतील ते विषारी जे विचाराचे लोक आहेत त्यांनी मीटिंग घेतली आणि त्यांना सांगत होते की आजपासून आमचा ब्राह्मी धर्म आम्ही सोडलेला आहे आणि आम्ही हिंदू जर आपण सगळे कोण आहोत वर्गव्यवस्थेने ज्यांना पाठिंनी जुळवलं ते सगळे म्हणून वेळ व्यक्त म्हणत होते की इस्लाम आल्यामुळे आम्हाला देशात संपात लढली संविधानामध्ये जो सत्ता शेवट आहे वेळेपासून जरी वापरत असला तरी इस्लाम आल्यानंतर तो चांगला करता मी खूप सगळ्या नेत्यांना ओळखतो मी देशभर गेलेलो आहे आणि माझ्या देशभर घटले आहे आता ज्या आयसीची आणि सत्याची आम्ही भाषा करतो हे करतात मी करतो त्या सत्तेच्या आयसीच्या भाषेमध्ये जर सगळा हा समाज एकत्र आला आणि सगळ्यांनी फक्त सुसू केली तरी देश जागा येत नाही येत नाही आणि मग मला काय म्हणतात तुम्ही जरा फार पुढे आहात आम्हाला तुमच्यावर येऊ द्या ना म्हणजे मी सांगितलेलं त्याला खबर की जोपर्यंत तुम्ही तुमच्याशी जाती आता नाही जोपर्यंत तुम्ही असताना मुस्लिम कोण असतील त्यांना बरोबर घेत नाही त्याला एक एकशी म्हणा त्याला सांगतो मी फक्त काही मुद्दे देणार आहे जो नेता फार मालामाल आहे मालदार आहे तो तुमचं नेतृत्व करू शकत नाही कारण त्याला भीती आहे की त्याची संपत्ती जाईल काही करा तुम्ही अभ्यास करा आमच्या आमच्यासारखे फटके एडी आली तर दाखाच पाहिजे ते घेऊन वेडी होऊन घरी जपर्यंत जाईल असे लोक आहेत मग प्रचार कसं लढतात तसे त्यांच्या घरा वेळ आली सगळं झालं मला तर येणार याची लोक एका स्टेटमेंट घ्यायला आलो बघतात मी म्हणलं लिहा मोदी शाह कोणी आहे <laughs> या कारण मी वयाच्या सत्तेचाळीसा वर्षी जेव्हा त्यांनी रामायण महाभारत दाखवायला सुरुवात केली तेव्हा मी म्हटलं हे वर्णव्यवस्था परत येण्याचे चिन्ह आहे आणि वर्णव्यवस्था व्यवस्था थांबवण्याचं काम आपल्या करतील आणि म्हणून मी न्यायमूर्तीपणाचा राजीनामा दिला आणि पत्रकार परिषद घेतली त्यावेळेस सगळ्यांना माहिती आहे की मी फुले शाहू आंबेडकरांचं काम गाडगे बाबा आमचे संत होते त्यांच्या पद्धतीने मी करणार आहे मी कोणाचा पैसा घेणार नाही मी कोणाला पैसा देणार नाही आणि मी कोणाचीही लाचारी करत नाही त्यावेळेस मी

म्हणून त्याच्याकडे यांना प्रॉसिक्यूट केलं पाहिजे आणि ते त्यांच्या जीवनात कधीही कुठल्याही संविधानिक प्रकार वास्तवता कामा नाही हे दोन रिकमेंडेशन मोदीने मोदीच्या विरुद्ध जस्टिस सावंत जागतिक कीर्तीच्या तेजस्वी केलं होतं त्यांच्यावर तोडीचे जे झालेले आहे आणि असं असताना आताच ते बोलत होते काँग्रेसचाच एक माणूस ज्याची आता सगळी काँग्रेस होती तो मुदेला वाचवणं बंद होत अमित पटेल तेव्हा जसं त्यांनी सांगितलं की वक्फोरणाचा मजबूत होत कायदा करायचा ते मुसळधारांना पण नको आणि बाकी जणांचा नको साध्या लोकांना नाही तर वक बोलण्याचा कायदा करायचा त्यांच्या त्यांची हिंमत कशी होते त्यांनी लिंचिंग केलं तुम्ही नसला त्यांनी तुमच्यावर खोटे केस बनल्या तुम्ही गप्प बसला त्यांनी तुमच्या आणि जर सगळे मुसलमान एका हेच होतो त्याच्यात राजावर दिल्लीला बघा मी मैदानात प्रकारात बोलवतो की तुम्ही तुमच्या तुम्ही सगळ्या मुसलमानाला बोलवून घ्या आणि बघा सगळ्यांनी एकत्र सुसु केली तरी सुद्धा आम्ही आणि कशा अहिंसेचे भाग आहेत आमच्या आता करणार नको लाठी नको काठी नको अहिंसा सत्य हे आमच्या देशाचं ब्रीद आहे हे आमच्या देशाचं ब्रीद आहे दिलेलं आहे आमच्या देशाचं बाबा काय भीती अस महात्मा गांधीचा बाबासाहेबांच्या संविधानच करतो आहे की अहिसेच्या केलेले आंदोलन करण्याचा आम्हाला अधिकार आहे ते आंदोलन त्यांना अडचण काय आणि ज्यांच्याकडे असं वाटतंय की ज्यांना वाटतं की आम्ही जर भांडलो तर आमची संपत्ती जाईल त्यांना सातस्ताग नमस्कार करून सांगा तुम्ही घरात बसा आमचं नेतृत्व करू नका आम्हाला जे रस्त्यावर लढणारे लोक आहेत त्या लोकांकडून जाऊ महत्वाची गोष्ट अशी आहे की मी एकोणीसशे शहात्तर पासून सांगतो एकोणीसशे शहात्तर ला म्हणजे मी किती वर्षाचा असेल चौतीस पस्तीस वर्षाचा होतो की त्यामुळे आम्ही त्यावेळी आंबेडकर वाल्यांबरोबरची नाळ जमलेली होती आणि मी सांगत होतो की आमच्या सगळ्यात दुःखासमोर म्हणजे सर्व भारतीय मुसलमान असतील बाकी सगळे कोणी असतील सगळ्या दुःखासमोर ब्राह्मणवाडी आर एस एसच्या विचारसरणीत ते काय म्हणतात की का? आम्ही देशाचे बालक आहोत आणि तुम्ही सगळे जेवणाचे अधिकारी आहात म्हणून तुम्हाला भाऊ जमीन कशात पाहिजे तुम्हाला शिक्षक कशात पाहिजे माझा एक आनंद असला मी त्या शब्दकडून शिकवतो के जी टू पी जी मोफत शिकवतो तिथे मुद्दा अजून बाजूच्या आणि मला यांना मराठी बोलायला हे जो तुम्ही मराठी बोलणार नाही तुमच्यावर मराठी बोलणार कशी आहात आता मला काही माझ्या मित्रांनी सूचना केल्या की मला बोला काय व्हायचं ते नाही आवडला नाही आवडला आवडला आवडीचा प्रश्न कायच नाही आवडीच्या निवडीचा प्रश्न कधी गेला तुम्ही आमच्या रागवाल्याची भीती कधी पाहिजे तू माझा काही सांगता असेल तर भीती त्यामुळे त्या सांगतो की आमच्या सगळ्या गोष्ट आर एस एस आहे आणि आर एस एसचा खात्मा आणि संविधान आमच्या हातात या दोन गोष्टी केल्याशिवाय आम्ही काय करू हजरत जो स्टेज पर तशरीफ फरमाए हैं और मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व जैसे कि आप सब जानते ही हैं आज का ये इत्तेजाजी जलसा आप सब लोगों की तरफ से वक्फ बिल जो 7th ऑफ अगस्त 2024 को पार्लियामेंट में पेश किया गया है उसके मुताबिक उसके खिलाफ एहतजाज के तौर पर बुलाया गया है और हम ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि हमें इस बिल को किस तरह से रिजेक्ट करने के लिए कोशिश करनी चाहिए लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, चंद में इस कराना चाहूंगी कि हम पहले इस बात को यहाँ मेरी पहले भी बैठकी है और कुछ लोग होंगे जो का वर्ड तो सुनते आए हैं जमाने से लेकिन उस पर गौर करने का हमको तो मौका मिला होगा तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि वक्त कहते किसको नहीं आपको तो मालूम है कि इस्लाम में सदका और खैरात की बड़ी अहमियत है बहुत जगह जगह पर ने सदका और कह दो बच जाए कर दो और तुम नैकी को नहीं पहुँच सकते यहाँ तक कि तुम अपनी पसंदीदा और महकूब चीजें अल्लाह के राम में फर्ज न करो ये तरकीबा थी ये तालीम थी इस्लाम की जिसकी वजह से मुसलमानों ने अम्बल दौर से लेकर सदका करना शुरू कर दिया था लेकिन तो खैरात और मुसलमान आज भी सदकों व खैरा करते चले आ रहे हैं लेकिन एक वक्त एक ऐसा सदका है कि जिसमें असल चीज एक्चुअल कैपिटल जो होता है वो बाकी रहता है और उसका जो प्रॉफिट होता है उसको पब्लिक के फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाता है अल्लाह के दीन की सरबलंदी के लिए इस्तेमाल किया जाता है जैसे बाप तो बाकी रहे और फलों को बेच करके सबका कर, कर दिया जाए ज़मीन तो बाकी रहे लेकिन ज़मीन के ऊपर स्कूल यदि खाना मदरसा मस्जिद हॉस्पिटल सराय जैसी चीज़ें कायम की जाती हैं सदके में जो कुछ दिया जाता है वो खत्म हो जाता है लेकिन वक्त में जिस परपज के लिए जो चीज दी जाती वो है वो कयामत का रहती है इसलिए हम कहते हैं कि वन सबा की सबक एक बार जो चीज वक्त कर दी गई वो कयामत जो है वक्त रहती है वक्त का फायदा सदियों तक उठाया जा सकता है और सबसे पहला वक्त जैसे कि हम जानते हैं कि यहूदी ने किया था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जगह हद में मिलकर लड़ा मुसलमानों के साथ मिलकर लड़ा अंदर से वो ईमान कबूल कर चुका था उसने कहा जब मैं मरूँ तो मेरे सात बाप जो है वो अल्लाह की राह में खर्च कर दिए जाएँ वो सात बाप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिए और उसको वक्फ कर दिया अल्लाह के राम ने हजरतमर ने वक् तो वक्त किया उस्मान नहीं रेल्ल तमू ने वक्त किया हज़रत अबू दादा और उम्मे दादा ने मिल कर के वक्त किया बागात और जो भी हजरत उस्मान ने ख़तौर से एक था जिसके अंदर पानी मुसलमानों को पानी की ज़रूरत थी तो उन्होंने कुएं को वक्त कर दिया वो कुआँ आए कि बाकी रहा उसके पानी से लोग फ़ायदा उठाते रहे एक बात अच्छी तरह से समझ लीजिए कि यही वक्त की डेफिनेशन है कि असल चीज बाकी रहे और उसकी आमदनी सब करते चले जाए अल्लाह के लिए जो चीज को तोहफे में दी जा सकती है न किसी औलाद को विरासत में भी नहीं दी जा सकती तीनों बात याद रखिए, न बेची जा सकती है ना उसको गिफ्ट किया जा सकता है उसको विरासत में बाप से बेटे को जो तो जायदाद मिलती है वक्त की भी जायदाद नहीं मिल सकती बेटे को भी नहीं मिल सकती सबका होता है गरीबों के लिए के लिए जरूरतमंदों के लिए मुसाफिरों के लिए लेकिन इस वक्त की देखभाल के लिए मुतवली सी कस्टोडियन मुकर किया जाता है जो सिर्फ ख्याल रखता है वक्त का मालिक नहीं होता वक्त का मालिक अल्लाह होता है मदीना में आज भी वो होटल मौजूद है जो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु की वक्त की जमीन पर तामीर किया गया है हजरत अली ने जो वक्त किया था उस पर हजरत अमीर माविया ने उसको खरीदने की कोशिश की थी उस बाग को लेकिन के हजरत इमाम हुसैन ने उसको बेचने से इनकार कर दिया हिंदुस्तान में जब मुसलमान आए तो बादशाहों ने वजीरों ने अमीरों ने कबीरों ने यहाँ तक के औरतों ने भी कितनी सारी अच्छी प्रॉपर्टीज हैं जहाँ आप जाकर के देख लीजिए बोर्ड लगा हुआ अगर आप की आपने ताकि मुसलमान बेगमात के नाम की पट्टियाँ लगी हुई हैं जिससे पता चलता है कि औरतों ने भी वक्त किया है यहाँ ये मुसलमान औरतें इसलिए मौजूद हैं कि उनकी उनकी पुरखों में औरतों ने भी वक्त किया है आज ही फौज तो और रेलवे के बाद सबसे बड़ी प्रॉपर्टी जो है वो वक्त ही है जिस पर सरकार की बुरी नजर है और उसे हड़पने के लिए ही वक्त भी लाया गया है अंग्रेजों ने जब बादशाहों की जमीनें बादशाह चले गए मुसलमान बादशाह के हाथ से जब हुकूमत छीन गई और अंग्रेज आ गए तो अंग्रेजों ने बादशाहों की जमीनों पर तो कब्जा किया वक्त पे भी कब्जा करने की कोशिश की लेकिन आजादी से पहले भी मुसलमान अपने वक्त की जमीनों के लिए लड़े यहाँ तक कि 1923 में वक्त का कानून बनाया गया ताकि वक्त की बड़ी बड़ी जायदादों की हिफाजत की जा सके इस्लामी कानून के मुताबिक ये, ये बात याद रखिए ये बात उससे पहले मुकदर ने भी बयान की कि मुतवली यानी उसका केयर टेकर उसका कस्टोडियन जो है मुसलमानों के पुरखों की दी हुई चीज है किसी सरकार के किसी अमान ने के याची के लिए दी हुई जमीन नहीं ये हमारे पुरखों की दी हुई जायदाद है और उसकी प्रॉपर्टी उस प्रॉपर्टी की रखवाली करना उसकी गेंटे, गेंटे करना हम अच्छी तरह से जानते हैं और हम नहीं चाहते कि इस मामले में कोई हस्तक्षेप करे हिंदुस्तान की आजादी के बाद मुल्क का बंटवारा हुआ बहुत से मुसलमान पाकिस्तान और बांग्लादेश चले गए तो उन्होंने भी अपनी बहुत सारी प्रॉपर्टी अल्लाह के राम में वक्त की उनकी हिफाजत के लिए 1995 में वक्त एक्ट बनाया गया मुसलमानों के डिमांड पर यह एक बदलाव आया मुसलमानों की कुरशीचों के नतीजे में इस कानून में 2005 में 2010 में और उसके बाद 2013 में चेंजेस किए गए ताकि बाकी प्रॉपर्टीज को बचाया जा सके उसकी इबादत की जा सके ये सब कुछ मुसलमानों की कोशिशों से हुआ यह सब कुछ मुसलमानों की कोशिशों से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जरिए से हुआ और अल्लाह गरीब ने रहमत करे हमारे साबित सेक्रेटरी मौलाना गली रहमानी को जिनकी मौजूदगी में ये काम हुआ था और वक्त की प्रॉपर्टीज को बहुत मजबूत और प्रोटेक्ट करके बता दिया गया था एक बात याद रखिए कि अगर ये वक्त भी ला जाता है तो वक्त की वक्त की डेफिनेशन चेंज हो जाएगी उसका एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हो जाएगा उसका जुडिस्टिक्शन चेंज हो जाएगा सब कुछ खत्म कर दिया जाएगा बहाना ये बनाया जा रहा है कि सचर कमेटी ने बाफ को इम्प्रूव करने का मशुरा दिया है लेकिन ये बाप जायदादों की लोग नाजाइज फायदा उठाने के लिए जो है इसको बहाना बना रहे हैं